सो फाइनली वी विजिट इन यामा शोरूम। वेलकम बैक टू माई चैनल। आज का हमारा जो व्लॉग होने वाला है वो होने वाला है ताजश्री यामा शोरूम के ऊपर। तो ये हमारे सामने खड़ी है R15 V3। गर्ल्स के लिए भी ऑप्शन बन जाता है कि स्कूटी खरीद सकते हैं, इवन बॉयज़ भी खरीद सकते हैं जिसको स्कूटी लवर है वो। अभी यहाँ पे कोविड की वजह से शूज़ की परमिशन नहीं है, बट मैं जितना हो सका उतना आपको दिखा चुका हूँ। तो अभी हम जाने वाले हैं सर्विस सेंटर में। तो यहाँ पे जितनी भी ये गाड़ियाँ दिख रही है आपको आगे में, ये पूरी एक्सीडेंटल गाड़ियाँ हैं। बहुत दिल दुख रहा है मुझे गाड़ी को देख के। तो मैं आज ज़्यादा क्लिप्स ले नहीं पाया बिकॉज परमिशन नहीं दी कोविड की वजह से। तो मैं ये शोरूम का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप जिस किसी को विजिट करना हो कर सकते हो।